शाम का वक्त था। गांव के बाहर बिजली के खंबे पर एक हरा तोता बैठा था। हवा तेज थी, तार हिल रही थी। अचानक तोते ने अपना पंख बढ़ाया और नंगी वायर से करंट लग गया। एक तेज चमक, पंख कांप गए, आसमान तक चिंगारी फैल गई। लोगों को लगा अब सब खत्म, पर तोता नीचे गिरा, सांस भरी, फिर धीरे धीरे आंख खोली। डर था, पर उससे ज्यादा जिंदा रहने की जिद थी। अगला ही पल तोता अपने पंख झटकता है और फिर से उड़ान भरता है। कभी कभी एक झटका इंसान या परिंदा तोड़ता नहीं, मजबूत बना देता है।